दोस्तों कॉप्सिल कफ सिरप में एक नेचुरल कफ सिरप आती है जो हर्ब से मिलके बनी होती है, जो 100% नेचुरल होती है। दोस्तों इसमें कौन-कौन सी हर्ब्स होती है? तुलसी होती है खाँसी के लिए, वसाका होती है खाँसी अस्थमा के लिए, हल्दी होती है इम्यूनिटी और खाँसी के लिए, सौंठ सूजन कम करती है, मुलेठी खराश में आराम दिलाती है, तालिस पत्र खाँसी और दमा को कम करता है, बनफसा खाँसी, कफ और सर्दी को कम करता है, पीपल खाँसी और जुकाम को कम करता है, मुनक्का और शहद खराश को कम करता है। दोस्तों ये जानकारी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं। पूरा वीडियो देखना, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक